लोग बांध का प्लम्बर भी कहते हैं, क्योंकि इसका काम इतना खतरनाक है कि ये रोज लाखों लोगों को बाढ़ से बचाता है। दरअसल नदी के बहाव के साथ जब विशाल पौधों के झुंड आते हैं तो ये मिलकर मोटी हरी परत बना लेते हैं। ये परत धीरे धीरे इतनी भारी हो जाती है कि बांध का पानी रोक सकती है, और अगर पानी का रास्ता बंद हो जाए तो दबाव इतना बढ़ जाता है कि पूरा बांध तबाही ला सकता है। लेकिन असली खतरा तब होता है जब ये झुंड तैरते हुए छोटे टापू का रूप ले लेते हैं। ऐसे वक्त पर कई बार लोगों को रस्सी के सहारे पानी में उतरकर इन्हें हटाना पड़ता है। उस वक्त ये रस्सी ही उनकी जान बचाने का आखिरी सहारा होती है, क्योंकि जैसे ही टापू पलटता है पानी का दबाव अचानक कई गुना बढ़ जाता है और इंसान का बह जाना बस कुछ सेकंड की बात होती है।